दोस्तों देखिए, ये लड़की जब अपने चिप्स खा रही होती है तब इसका चिप्स खत्म हो जाता है और पैकेट में थोड़ा बहुत चिप्स बचता है, तो ये लड़की उसे हाथ में लेकर अपने कुत्ते के ऊपर लगा देती है। और ये सब देखने के बाद कुत्ता बहुत ज्यादा गंदा हो जाता है और कुत्ते को बहुत ज्यादा गुस्सा आती है। फिर ये कुत्ता सोचता है इस लड़की से तो मैं बदला लेके ही रहूंगा। और जब ये लड़की घर से बाहर चली जाती है तो कुत्ता एक चिप्स का पैकेट लेती है और इस चिप्स के पैकेट को अच्छे से पीस कर एक दरवाजे के ऊपर टांग देती है। और दोस्तों तब ये लड़की आके दरवाजा खोल देती है और फिर जो इस लड़की के साथ हुआ वो देख के आप भी चौंक जाओगे। लेकिन उससे पहले अगर आप कुत्ता पसंद करते हो तो वीडियो पर लाइक कर देना, अगर बिल्ली पसंद करते हो तो वीडियो पर कमेंट कर देना, अगर दोनों पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो जब ये लड़की इस दरवाजे को खोलती है तो ये सारा चिप्स इसके सर के ऊपर गिर जाती है, जिसकी वजह से इस लड़की का सर गंदा हो जाता है और कुत्ता का बदला भी पूरा हो जाता है।